સમૂહ લગન માં ટ્રસ્ટ તરફથી થી પચાસ જેટલી ઘર વિક્રી સામાન આપવામાં આવેલ હતું સાથે સાથે જમવાની સુવિધા પણ આપવામાં આવી હતી એટલું જ નહીં પણ આટલા મોટા સમૂહ લગ્ન ના ફંક્શન માં સમાજ ની નામચીન મહિલાઓનો સન્માન કરવામાં આવ્યું હિન્દુ મુસ્લિમ દરેક જાત ની મહિલાઓને બોલાવીને હોદ્દેદારો સમાજ ની મહિલાઓનો સન્માન કરવામાં આવ્યું ફેઝ વેલ્ફર એજ સમૂહ લગ્ન બે હજાર ચોવીસે ખૂબ જ ભવ્ય તરીકે આયોજન કર્યું હતું

अच्छा, सारे तो आपके गेस्ट है, नाम क्या है? जी यहाँ बहुत बड़े बड़े गेस्ट आए हुए हैं हैदराबाद से ब्रदर मुनवर जमा है इसी तरीके से अक्कल से मौलाना हुसैफा है जो अब आ रहे हैं उसके अलावा मेरे भाई मुफ्ती क़ारी अहमद अली फलाई है मेरे भाई मौलाना हुसैफा फलाई है मेरे एक भाई यहाँ पर बम्बई से इरफान हमीद आए हुए हैं और उसके अलावा यूके से भी बहुत सारे मेहमान आए हैं जो सब यहाँ पर मौजूद है हाजी अहमद पटेल हाजी वली पटेल हाजी उस्मान कासम हाजी सिराज भाई और इसी तरह हाफिज़ जफर और मौलाना सलमान ये सब यू के, के, के कौन से तशीफ लाए जी हमारी संस्था का नाम है फैज़ वेलफेयर एड जो यूके की चैरिटी रजिस्टर्ड चैरिटी है और उसकी तरफ से ये प्रोग्राम हो रहा है हुआ, बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ तो इन सारे लोगों को क्या कहेंगे इन सबको यही कहूंगा कि देखो आपस में है अपनी आपस में प्यार मोहब्बत के साथ हम रहे एक दूसरे का ख्याल करें में हमारे जो भाई बहन रहते हैं जो इतना दूर रहते हैं लेकिन उसके बावजूद भी उनके दिल में अपनी उम्मत के भाई बहनों के लिए एक दर्द है और उसकी वजह से उन्होंने इतना बड़ा प्रोजेक्ट यहाँ पर किया है तो मेरा सबको यही मैसेज है हम आपस में एक दूसरे का ख्याल करते रहे हम सब आपस में भाई बहन की तरह है हमारे अंदर ह्यूमैनिटेरियन एड का भी जज्बा हो हम इंसानियत के नाते भी लोगों की मदद करते रहे और इस तरीके से अच्छे अच्छे काम सोशल सर्विस करते रहे तो इन इन लड़के लड़के लड़कियों लड़कियों को को क्या नहीं। नहीं। लड़के को यही रहेगा कि देखो तुम्हारे लिए ये इंतजाम हो गया है अब आइंदा जिंदगी तुम दोनों के हाथ में हस्बैंड एंड वाइफ के हाथ में है दोनों प्यार मोहब्बत के साथ रहे और फ्यूचर में हमारा प्लान ये भी है कि जिन लोगों की शादियां हुई है इन शाह उनकी जो बच्चे होंगे उनकी डिलीवरी का भी पूरा खर्चा हम हमारी तरफ से देंगे मेरा नाम इमरान कुरैशी है आ, मेरा सम्मो लगन से बहुत मतलब अच्छा ताल्लुक था और मेरे पहचान वालों की वजह से मेरा निकाह यहाँ पर जल्द से जल्द हो गया और मेरे ससुराल वालों को बहुत अच्छा मतलब इसमें सिक्योरिटी मिल गई है इसकी वजह से कि उनके हालात फाइनली कंडीशन नहीं थी इसकी वजह से मुझे भी ये कदम लेना पड़ा और इसमें हमारे एक नबी की सुन्नत जिंदा होती है इसके लिए इज्ति निका हम लोगों ने किया है

जो व्यवस्था तो है वो हो सकती है और ये चलना चाहिए बिकॉज़ मेरे अच्छा आपके दुल्हन का नाम क्या है जी गुलनाज़ कहाँ से है वो वो भी सूरत से ही है वो रहती है बरियाली बाजार में कैसा लग रहा है आपको बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है बहुत एक्साइटेड भी हूँ और हमारी तरफ से डेली इंडिया टीवी की तरफ से आपको बहुत-बहुत बधाई थैंक यू सो मच भाई तब